फ्रेंड्स, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और इस बेल आइकन को दबा दें ताकि इसी तरह की और भी वीडियोस आप तक आसानी से पहुंच सके। हिचकी आना कोई गंभीर बीमारी तो नहीं है, लेकिन इसके आने से आप परेशानी जरूर महसूस कर सकते हैं। दरअसल हिचकी आने का कारण जल्दी जल्दी खाना या ज्यादा जोर से हंसना हो सकता है। इससे डायाफ्राम में झटके शुरू हो जाते हैं जो हिचकी का रूप लेते हैं। आज हम आपको बताएंगे कि बिना मतलब आने वाली हिचकी को आप कैसे रोकें। जब भी आपको हिचकी आए तो लंबी सांसें लें, इससे आपके डायाफ्राम को आराम मिलता है और आपकी हिचकी रुक जाती है। हिचकी आने पर चीनी खा लीजिए, इससे डायाफ्राम के झटके बंद हो जाते हैं और हिचकी रुक जाती है। खट्टी चीजें जैसे नींबू, सिरके से भी हिचकी रुक जाती है। जब भी आपको हिचकी आए तो ये खाएं, इससे आपके सांस लेने की प्रक्रिया थोड़ी देर रुक जाती है, जिससे हिचकी आना भी बंद हो जाता है। हिचकी बंद करने के लिए बर्फ से भरे बैग को अपने पेट के ऊपरी हिस्से पर रख लें, इससे कुछ देर में हिचकी का आना बंद हो जाएगा। जब भी आपको हिचकी आए तो 1 गिलास पानी में थोड़ा सा नमक डालकर इसको पिए, फायदा होगा। हिचकी आने पर टमाटर खाएं, इससे आपकी हिचकी आना तुरंत बंद हो जाएगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करें। इसके साथ ही आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस बेल आइकन को दबा दें ताकि इसी तरह की और वीडियोस आप तक आसानी से पहुंच सके। थैंक यू।